अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके? सब ठीक ठाक हैं? पहले की तरह इस बार भी हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत वीडियो लाए हैं जिसमें आपको बहुत ही खूबसूरत परिंदे दिखाए जाएंगे। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंच सके, क्योंकि हम बहुत ही मुनफरिद चीज़ों की वीडियो बनाते हैं और ऐसी चीज़ें आपके सामने लाते हैं जो कि आपने कभी नहीं देखी होती। अल्लाह ताला की कुदरत की जितनी तारीफ़ की जाए कम है और उसकी अनगिनत नेमतें हैं। उन्हीं नेमतों में से हम सभी तो नहीं कह सकते, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी अल्लाह ताला की पैदा करदा मखलूक में से जिससे इन देख कर इंसान दंग रह जाता है, आपके सामने लाते हैं ताकि आप अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारे करें और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें किन किन नेमतों से नवाजा है। आइए, तो आपने हमारी वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखनी है ताकि आप अल्लाह ताला की कुदरत के नज़ारों को देखें और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आते हैं वीडियो की तरफ।